Good morning, students. Myself, Hemant Gupta. In my previous class, we were discussing about different types of force. So basically, force is of two types: contact force and non-contact forces. Under contact forces comes muscular force and frictional force. While under non-contact forces comes gravitational force, magnetic force, and electrostatic force. Today, we will discuss about all these types of forces in detail one by one. So let's start with contact forces. ये contact force किसको बोलते हैं? और इसके ये दो example जो है muscular force और frictional force कैसे contact force कहलाता है? Here the word contact force is clear that when two bodies are in contact with each other, then the force applied by one body upon other body is called contact force. So let's start with contact force. To whom do we call this contact force? Such forces which acts on the body when they are in contact with each other. Such forces which acts on the body when they are contact with each other are called contact forces. So, friends, here it is clear from the word, the meaning of this word contact, when two bodies are in contact with each other. Agar jab koi force kisi object pe act kar raha ho, tab jab wo force ko contact milana padega. Tab such forces which acts on the body when they are in contact with each other are called contact forces. For example, muscular force and next one is your frictional force. These two forces are the examples of contact forces. So let us discuss about this muscular force and then we will discuss about this frictional force. So what is this muscular force? To whom do we call muscular force? It is very simple. Bahut aasan hai ye. The force exerted by the muscles of our body. Aisa force jo hamare body ke muscles ke dwara lagai jati hai, that force called muscular force. Here you can write the definition for muscular force . It is the force exerted means lagna. It is the force exerted by the muscles of our body. है ना? ये ऐसा फोर्स है जो हमारे बॉडी के मसल्स के द्वारा लगाई जाती है. ठीक है? फॉर एग्जाम्पल, वेन वी लिफ्ट आवर स्कूल बैग, then we apply force by the hand of our body. Then what actually we are doing? We are applying force by the muscles of our hand, and for this you have to make contact of your hand with school bell. That's why this muscular force comes under contact force. Here what I said,
when he left our school bag, then he applied force by the muscles of our body and for this our hand comes in contact with the bag. That's why muscular force then contact force. Here you can see it is very clear. When we lift our school bag, then we apply force by the muscles of our body. जब हम स्कूल बैग को लिफ्ट कर रहे होते हैं तो हमारे बॉडी से फोर्स अप्लाई करते हैं एंड फॉर दिस आवर हैंड्स कम इन कॉन्टैक्ट विद द बैग और इसके लिए हमारा हाथ किसके कॉन्टैक्ट में आता है, बैग के कॉन्टैक्ट में आता है. फोर्स लगाने के लिए हमारे हाथ को किसके कॉन्टैक्ट में आना पड़ता है, बैग के कॉन्टैक्ट. दैट्स व्हाई दिस मस्कुलर फोर्स कम्स अंडर और वी कैन से इट इज अ कॉन्टैक्ट फोर्स. मस्कुलर फोर्स इज एग्जाम्पल ऑफ कॉन्टैक्ट फोर्स. इज दिस क्लियर? नाउ come to the second example of this frictional force. To whom do we call? So let us stand first, what is this friction? What is friction? Again, this friction comes under contact force. First, see what is this? Friction. Friction is a force which slows things down or prevent things from moving. ये एक ऐसा फोर्स है जो किसी मोशन को रोकता है, उसके मोशन में अपोज लाता है. Friction is the force which slows things down or prevents बॉडी के मोशन को इसके इसको समझने के लिए चलिए एग्जांपल लेते हैं. फॉर एग्जांपल व्हेन वी रोल ए बॉल ओवर द हॉरिजॉन्टल सरफेस देन इट रोल्स फॉर सम टाइम
एंड देन फाइनली कम्स टू रेस्ट. व्हाई डू दिस हैपन? ऐसा क्यों होता है? अगर हम जब कभी किसी बॉल को खेलने वाला जो बॉल होता है, अगर मैं उसको अगर रोल करूं ग्राउंड पे सरफेस पे, तो वो थोड़ी देर के बाद वो रुक जाता है. व्हाई डज दिस हैपन? ऐसा क्यों होता है? ये होता है किस फोर्स की वजह से? फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से. दिस हैपन्स ड्यू टू दिस फ्रिक्शन. व्हेन वी रोल ए बॉल ओवर ए हॉरिजॉन्टल सरफेस, देन इट रोल्स और समटाइम्स एंड फाइनली कम्स टू रेस्ट. जब हम किसी बॉल को किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रोल करते हैं, तो वो कुछ समय तक रोल होता है, लेकिन फाइनली वो रेस्ट अवस्था में आ जाता है. ऐसा क्यों होता है? दिस हैपेंस ड्यू टू दिस फ्रिक्शनल फोर्स. दिस इज द फोर्स विच अपोजेस द मोशन ऑफ ए बॉडी. ये एक ऐसा फोर्स है जो किसी बॉडी के मोशन को अपोज करता है. तो ये बॉल इसलिए रुक गया क्योंकि बॉल पे कैच कर रहा था फ्रिक्शनल फोर्स. Now students, let us try to understand that how this frictional force comes under contact force. So when we roll a ball, जब हम बॉल को रोल कर रहे थे सरफेस पे, तो सरफेस का जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है, फॉर एग्जाम्पल हॉरिजॉन्टल सरफेस को मैंने फ्लोर मान लिया, तो फ्लोर का जो सरफेस है और बॉल का जो सरफेस है, दोनों आपस में कॉन्टेक्ट में था. ये सपोज एक सरफेस है, इस सरफेस पे जब मैं इस ऑब्जेक्ट को ऐसे रोल किया, जब इस ऑब्जेक्ट को रोल किया, तो इस ऑब्जेक्ट का सरफेस और ये इसका सरफेस, ये दोनों आपस में कांटेक्ट में है, आपस में ही कांटेक्ट में है. समझ में आ रहा है? आपस में कांटेक्ट में. तो जब कोई बॉडी किसी दूसरे बॉडी के ऊपर मोशन कर रहा होता है, तो उसे कौन सा फोर्स एक्सपीरियंस होता है? ये फ्रिक्शनल फोर्स. और ये फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा उस बॉडी के मोशन को क्या करता है? ऑब्स्ट्रक्ट करता है, अपोजेस द मोशन, रोकता है. दैट्स व्हाई हियर बॉल कम्स टू रेस्ट पोजीशन. सो हियर वी कैन राइट दिस हैपेंस ड्यू टू द फ्रिक्शन इन बिटवीन. किसके किसके बीच में फ्रिक्शन एक्ट किया यहां पे? इन बिटवीन द बॉल एंड द सरफेस ओवर विच द बॉल वॉज रोलिंग. ये किस वजह से हुआ? ये फ्रिक्शन की वजह से हो रहा है. किसके किसके बीच फ्रिक्शन हो रहा है? बॉल और सरफेस के बीच, जिस सरफेस पे बॉल रोल कर रहा था, तो उसके दोनों के बीच में क्या एक्ट कर रहा था? फ्रिक्शन. ये फ्रिक्शन उस बॉल के मोशन को अपोज कर दिया. ओके, सो यू कैन सी हियर क्लियरली हियर टू बॉडीज आर इन कॉन्टेक्ट, द बॉल एंड द फ्लोर, द सरफेस ऑफ द फ्लोर. The ball and the surface of the floor both are in contact with each other. That's why this frictional force comes under contact force. So these two are the examples of contact forces. Just we have learned that contact force are such forces which act on the body when they are in contact with each other. There are basically two types of contact forces: muscular force and frictional force. These two are the examples of contact forces. Now come to the another type of force, that is non-contact forces. Non-contact forces क्या होता है और कुछ examples देखेंगे इनका non-contact forces का.
next type of force is here, non contact. So such forces which acts on body when they are not, but when they are in not contact with the body. ऐसा फोर्स है जब बॉडी में कब एक्ट कर रहा होता है, जब बॉडी आपस में कॉन्टैक्ट में नहीं है. देयर इज अ सेपरेशन, सेपरेशन है, दोनों बॉडी के बीच में गैप है, डिस्टेंस है, ठीक है, फिर भी फोर्स एक्ट कर रहा है. इट इज जस्ट रिवर्स ऑफ द प्रीवियस फोर्स, पूरा उल्टा है. प्रीवियस फोर्स, पहले वाले फोर्स में हमने क्या बोला था, कॉन्टैक्ट फोर्स में बॉडी को कॉन्टैक्ट में होना जरूरी है तब वो फोर्स एक्ट करता है, लेकिन यहाँ बॉडी के बीच में कॉन्टैक्ट नहीं होता है. देयर इज अ डिस्टेंस, देयर इज अ गैप बिटवीन द टू बॉडी, देयर स्टिल फोर्सेस आर एक्टिंग, फिर भी फोर्स एक्ट कर रहा होता है. सो फर्स्ट व्हाट विल बी द डेफिनेशन ऑफ दिस नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स. सच फोर्सेस विच एक्ट ऑन द बॉडी when they are not, mind it, when they are not in contact. It is very clear from the given word non-contact. Non-contact, contact नहीं होता है. दोनों bodies के बीच में contact नहीं, फिर भी force act करता है. Such forces which act on the body when they are not in contact with each other are called नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स. फॉर एग्जाम्पल ग्रेविटेशनल फोर्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ग्रेविटेशनल फोर्स. दिस फोर्स कम्स अंडर नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स. वी विल डिस्कस दिस वे, जस्ट हम लोगों की समझेंगे इसके बारे में. ग्रेविटेशनल फोर्स, सेकेंड वन इज योर मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स, एंड थर्ड वन इज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. सो दीज थ्री फोर्सेज, ग्रेविटेशनल फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, दीज थ्री फोर्सेज कम्स अंडर नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेज. सो लेट अस डिस्कस अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रेविटेशनल फोर्स. सबसे पहले ग्रेविटेशनल फोर्स डिस्कस करते हैं. इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये फोर्स. वी ऑल नो दैट वी आर डिसाइडिंग ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, हम लोग अर्थ के सरफेस पे रहते हैं, एंड देयर इज अ फोर्स विच कंटिन्यूअसली एक्ट और विच आर कंटिन्यूअसली एक्टिंग ऑन ऑल द बॉडीज डिसाइडिंग ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. दिस इज योर ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल force. This is the force exerted by the earth towards itself. It is the force of attraction, mind it, ye attraction wali force hai, which is exerted by the earth towards itself on all the objects residing on the surface of the earth. Jitne bhi sare objects earth ke surface pe hai, sare objects pe continuously ek force act kar raha hai towards the downward direction of the earth. The name of that force is gravitational force. We can say that gravitational force is the force of attraction with which earth pulls every object towards itself. Earth sare object ko apni or khinchta hai ek force laga karke. Is force ka naam hai gravitational force. So here we can say that gravitational force is the force with which gravitational force is the force of attraction with which the earth
टूल्स खींचता है अपनी ओर, टूल्स एवरीथिंग सब कुछ टुवर्ड्स दिस। ग्रेविटेशनल फोर्स इज द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये अट्रैक्शन वाली फोर्स है। कौन लगाती है? अर्थ लगाती है। अर्थ सारी ऑब्जेक्ट्स को अपनी ओर खींचती है। इट इज द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विद विच द अर्थ पुल्स एवरीथिंग टुवर्ड्स इटसेल्फ। और यू कैन ऑल्सो से दैट इट इज द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विच इज एक्सर्टेड बाय द अर्थ, विच इज एक्सर्टेड बाय द अर्थ। कौन लगाता है? अर्थ लगाता है। किस पे लगाता है? ऑन ऑल द ऑब्जेक्ट्स रेसिडिंग ऑन द सरफेस ऑफ, सारे ऑब्जेक्ट्स पे लगाता है, जो सारे ऑब्जेक्ट्स अर्थ के सर्फेस के ऊपर। दिस फोर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट माई डियर, अगेन आई एम सेइंग, ये ऐसा फोर्स है जो अर्थ लगाता है सारे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर कंटिन्यूअसली। ये फोर्स एक्ट कर रहा है, अभी भी एक्ट कर रहा है, हर वक्त कंटिन्यूअसली लगातार ये फोर्स लगती है, सारे ऑब्जेक्ट्स पे लगती है। किस डायरेक्शन में? डाउनवर्ड टुवर्ड्स द अर्थ ये फोर्स एक्ट करती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल when we throw a ball in upward direction, then what happens? It goes up, ऊपर जाता है and slows down, धीरे धीरे उसका motion slow होने लगता है and then finally comes to the rest towards the earth, वो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है और नीचे आकर के फिर rest position पे गिर जाता है। For example, when we throw a ball in upward direction, जब हम ऊपर की दिशा में किसी बॉल को फेंकते हैं then after some time its motion slows down and finally comes downward, नीचे की तरफ आता है, finally comes downward towards the earth. When we throw a ball in upward direction, then after some time it's thrown, कुछ देर के बाद उसका motion slow होने लगता है and finally comes downward towards the earth. फिर वो नीचे की तरफ आने लगता है और नीचे की तरफ आने लगता है। This happens, ये किस वजह से होता है? Due to this gravitational, ये gravitational force की वजह से ही होता है। ये अट्रैक्शन वाली फोर्स है जो अर्थ लगाती है सारे ऑब्जेक्ट, ये बॉल पर भी लगानी होगी। दैट्स व्हाई बॉल्स, जब हम बॉल को ऊपर फेंकते हैं तो बॉल कुछ दूर के लिए कुछ दूर तो जाता है, उसका मोशन धीरे धीरे स्लो डाउन होने लगता है और फाइनली इस ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से वो अर्थ की तरफ, अर्थ की ओर नीचे गिरने लगता है। ओके, तो इसका मतलब कोई भी चीज जब गिरता है तो किस डायरेक्शन में गिरता है? Whenever any body falls, then it always falls in downward direction, not in the upward direction. And this downward direction is due to the gravitational force, because this is the force of attraction. ये attraction वाली force है, नीचे की तरफ ही लगती है ये force. It always acts towards the earth in downward direction. Okay? Next. मैग्नेटिक फोर्स, नेक्स्ट वन इज मैग्नेटिक फोर्स। इट इज द फोर्स, इट इज
वेरी सिंपल, इज द फोर्स एक्सर्टेड बाय द मैग्नेट और मैग्नेटिक सब्सटेंसेस लाइक आयरन. आयरन क्या है? मैग्नेटिक सब्सटेंस है. तो मैग्नेट के द्वारा लगाया गया फोर्स किसी मैग्नेटिक सब्सटेंस के ऊपर मैग्नेटिक फोर्स कहलाता है. सो हियर वी कैन राइट दिस मैग्नेटिक फोर्स एज इट इज द फोर्स एक्सर्टेड बाय द मैग्नेट ऑन द मैग्नेटिक सब्सटेंसेस. We have already learned in the previous class. Then what is magnetic substances? To whom do we call the magnetic substances? Like iron, cobalt, nickel, all these are magnetic substances. So it is the force exerted by the magnet on the magnetic substances. Like you can say iron. Iron pe force lagata hai. Kaun lagata hai? Magnet lagata hai. मैग्नेटिक सब्सटेंस है, मैग्नेटिक फोर्स लगाता है. तो ये जो फोर्स लगाता है दोनों के बीच में डिस्टेंस होता है. जरूरी नहीं कि मैग्नेट पूरा आयरन की तरफ जब पूरा कॉन्टैक्ट में आना, वो एक सर्टेन डिस्टेंस में ही एक्ट करता है. तो ये वी कैन से दैट मैग्नेट एक्ट्स फ्रॉम ए डिस्टेंस. एक दूरी से ही मैग्नेट फोर्स लगाना चालू कर देता है. इट एक्ट्स फ्रॉम ए डिस्टेंस. हाउ? कैसे? कैसे वो एक डिस्टेंस से एक्ट करना चालू कर देता है? Here we will see a magnet act from a distance. कैसे किसी एक सर्टेन डिस्टेंस ही मैग्नेट एक्ट करने लगता है, एक फोर्स लगाने लगता है? Because we all know that around a magnet there is an invisible मैग्नेटिक फील्ड. एक मैग्नेटिक फील्ड होता है जो मैग्नेटिक फोर्स क्रिएट करता है, प्रोड्यूस करता है. मैग्नेटिक फोर्स मैग्नेट के सराउंड में क्या होता है? मैग्नेट के सराउंड यू ऑल नो दैट मैग्नेट हैज टू पोल्स, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल. इस नॉर्थ पोल और साउथ पोल से चारों तरफ मैग्नेट के चारों तरफ एक इनविजिबल मैग्नेटिक फील्ड होता है. वो मैग्नेटिक फील्ड कहां से निकलता है? नॉर्थ पोल से निकलता है और साउथ पोल की तरफ कन्वेट होता है. नॉर्थ पोल से निकल के साउथ पोल की तरफ कन्वेट करता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है. उस वही मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेटिक फोर्स प्रोड्यूस करता है, जो फोर्स इस पे एक्ट करता है मैग्नेटिक सब्सटेंस. जैसे कोई सब्सटेंस उस फील्ड में आता है, देन दैट सब्सटेंस स्टार्ट एक्सपीरियंसिंग द मैग्नेटिक फोर्स. जैसे ही कोई मैग्नेटिक सब्सटेंस इसके फील्ड में आता है, तो वो मैग्नेटिक सब्सटेंस फोर्स एक्सपीरियंस करना चालू कर. फॉर एग्जाम्पल, लेट अस सपोज दिस इज अ मैग्नेट. तो इसलिए मान लेते हैं कि ये क्या है? मैग्नेट. देन ऑब्वियसली इसके सराउंडिंग में क्या होगा? मैग्नेटिक फील्ड होगा. और ये है मैग्नेटिक सब्सटेंस. सपोज ये मैग्नेटिक सब्सटेंस अभी इधर है, तो इस पर अभी कोई इफेक्ट नहीं है. क्यों? क्योंकि ये फील्ड से बाहर है. लेकिन जैसे ये मैग्नेटिक सब्सटेंस इसके फील्ड के अंदर आएगा, एंटर करेगा इसके फील्ड में, देन स्टार्ट्स एक्सपीरियंसिंग ए फोर्स. तब इसमें फोर्स एक्ट करने लगेगा. ठीक है, इस पे फोर्स. देखो, जबकि इन दोनों के बीच में क्या है? देयर इज ए डिस्टेंस, देयर इज ए गैप बिटवीन दिस टू बॉडी. दोनों के बीच में क्या है? गैप है. इन दिस वे मैग्नेट एक्ट्स फ्रॉम ए डिस्टेंस. So a magnet acts from a distance because a magnet has an invisible, नहीं दिखता है वो magnetic field, invisible मैग्नेटिक फील्ड. एक मैग्नेटिक फील्ड होता है. ए मैग्नेट एक्ट्स फ्रॉम ए डिस्टेंस बिकॉज ए मैग्नेट हैव एन इनविजिबल मैग्नेटिक फील्ड. Any
मैग्नेटिक सब्सटेंस, व्हेन एनी मैग्नेटिक सब्सटेंस कम्स इन द रीजन ऑफ दिस फील्ड, दिस मैग्नेटिक फील्ड, देन इट एक्सपीरियंसेस फोर्स फ्रॉम ए डिस्टेंस. मैग्नेट कैसे डिस्टेंस एक्ट करता है? व्हेन मैग्नेट विच हैज एन इनविजिबल मैग्नेटिक फील्ड, ये मैग्नेट के चारों तरफ क्या होते हैं? इनविजिबल मैग्नेटिक फील्ड होता है विच क्रिएट्स मैग्नेटिक फोर्स. जब क्या प्रोड्यूस करता है? मैग्नेटिक फोर्स. और जब कभी कोई मैग्नेटिक सब्सटेंस इस मैग्नेटिक फील्ड के रीजन में आता है देन इट क्रिएट्स ए फोर्स मोमेंट. तब उसको एक डिस्टेंस से ही फोर्स एक्सपीरियंस होने लगता है. ओके, नाउ कम टू द लास्ट टाइप ऑफ नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, दैट इज योर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इट इज द फोर्स एक्सर्टेड बाय चार्ज पार्टिकल. किसी भी चार्ज पार्टिकल के द्वारा लगाया गया यह फोर्स होता है किसी दूसरे चार्ज या अनचार्ज पार्टिकल पे. और अगेन यहां जरूरी नहीं है कि दोनों पार्टिकल के बीच में कॉन्टैक्ट हो, देयर मे बी सम डिस्टेंस. ये फोर्स एक डिस्टेंस ही एक्ट करता है, दैट्स व्हाई इट कम्स अंडर नॉन कॉन्टैक्ट. So what is this electrostatic force? Electrostatic force is the force exerted by the charged particle या charged body और another charged और uncharged body. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक ऐसा फोर्स है जो कि कोई चार्ज बॉडी लगाता है किस पे? किसी दूसरे चार्ज या अनचार्ज बॉडी. से जरूरी नहीं है कि दूसरा बॉडी चार्ज ही हो, अगर वो अनचार्ज भी है तो भी कोई चार्ज बॉडी उस बॉडी को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है. या कैसे? बाय अप्लाई फोर्स. द नेम ऑफ दैट फोर्स इज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज द फोर्स एक्सर्टेड बाय द चार्ज बॉडी और अनदर चार्ज और अनचार्ज. फॉर एग्जाम्पल व्हेन ए कॉम्ब रब ऑन ड्राई हेयर, जब एक कंघी को हम ड्राई हेयर पे रब करते हैं और उसे स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर के नजदीक ले जाते हैं, माइंड इट मैं पूरा कॉन्टैक्ट नहीं लगा रहा हूं, नजदीक ले जाते हैं, तो क्या होता है? दैट स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर स्टार्ट अट्रैक्टिंग टुवर्ड्स द कॉम. कॉम की तरफ अट्रैक्ट नहीं लगता है. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कॉम क्या हो गया है? इलेक्ट्रिकली चार्ज. जब हम कॉम को ड्राई हेयर पे रब करते हैं तो ड्राई हेयर में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ट्रांसफर हो जाता है किस पे? कॉम पे. एंड कॉम गेट्स इलेक्ट्रिकली चार्ज, तो कॉम क्या हो गया? चार्ज बॉडी हो गया. अब वो जो हमने स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर की तरफ जो लेंगे कॉम को, तो दैट स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर आर अनचार्ज बॉडी. तो जैसे ही कोई चार्ज बॉडी को किसी अनचार्ज बॉडी के नजदीक ले जाते हैं तो क्या करता है? उसे फोर्स लगाता है, फोर्स एग्जर्ट करता है. नाम क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. ठीक है, when we
Vedic form. Rub on a dry hair is brought near bits of paper. छोटा छोटा टुकड़ा पेपर का, bits of paper में छोटा छोटा पेपर का टुकड़ा. Very calm, rub on dry hair is brought near bits of paper. Then what happens? Then these bits of paper get attracted towards the core. जब किसी कंघी को ड्राई हेयर पे रखा जाता है और उसे बिट्स ऑफ पेपर के नजदीक लाया जाता है, देन वो बिट्स ऑफ पेपर क्या होता है, कॉम की तरफ आकर्षित होने लगता है, अट्रैक्ट होने लगता है. व्हेन कॉम गॉट ड्राई हेयर ब्रॉट नियर बिट्स ऑफ पेपर, देन दैट बिट्स ऑफ पेपर गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द कॉम. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कॉम कौन सा फोर्स लगा रहा होता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. किसके ऊपर? बिट्स ऑफ पेपर के. तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्यों लगाता है, फॉर्म क्यों लगाता है? उसके लिए तो उस फॉर्म को चार्ज होना पड़ेगा. ये यू सी फॉर्म कब चार्ज हो जाता है? जब फॉर्म को ड्राई हेयर पे रब किया जाता है. सी हियर दिस हैपेंस बिकॉज व्हेन वी रब ए फॉर्म then it gets electrically charged. तब वो क्या हो जाता है? इलेक्ट्रिकली चार्ज होता है. कौन चार्ज होता है? फॉर्म. कैसे चार्ज होता है? जब हम ड्राई एयर पे फॉर्म को रब करते हैं तो हमारे ड्राई एयर में कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो प्रेजेंट है, वो इलेक्ट्रॉन्स किस में ट्रांसफर हो जाता है? कॉम में. और कॉम क्या होता है? ओवरऑल नेगेटिवली चार्ज हो जाता है. दैट्स व्हाई हियर वी कैन से दैट इट गेट्स इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड. एंड एज दिस चार्ज्ड कॉम इज ब्रॉट नियर bits of paper, और ये bits of paper क्या है? यहाँ पे अनचार्ज है. ये तो चार्ज नहीं है. bits of paper जैसे ये चार्ज, चार्ज फॉर्म को हम लोग bits of paper के नजदीक लाते हैं, then the form, कौन सा फोर्स लगाता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन द बिट्स ऑफ पेपर. बिट्स ऑफ पेपर पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाना चाहिए. सो अगेन लेट अस स्टैंड, फिर से समझते हैं. व्हेन ए कॉम रबर ऑन अ ड्राई हेयर इज ब्रॉट near bits of paper, then these bits of paper get attracted towards the comb. ये तो यहाँ तक तो clear है. वो attract होता है, bits of paper comb की तरफ attract होता है. ऐसा क्यों होता है? This happens because when we rub a comb, then it gets electrically charged. जब comb को हम लोग rub करते हैं dryer पे, तो वो electrically charged हो जाता है. And as this charged comb is brought near the bits of paper, then the comb exerts electrostatic force on the bits of paper. कौन सा फोर्स लगाता है? ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाता है. जस्ट हम लोग ने पाया व्हाट इज दिस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स? द फोर्स एक्सर्टेड बाय द चार्ज बॉडी. यहाँ पे फॉर्म क्या था? चार्ज बॉडी. और किस पे लगाया उसने फोर्स? किस पे? अनचार्ज बिट्स ऑफ पेपर, अनचार्ज बॉडी पे फोर्स. ओके, सो दैट मच
this completes your course. Now, in my next class, I will discuss a new topic, pressure. Okay. That's it for today. Okay. Thank you.